तो अमृतसर में 3 चीजें बड़ी मशहूर हैं, एक वाघा बॉर्डर, एक गोल्डन टेम्पल और तीसरा उनके बीच में खड़े कुलचे छोले वाले, तंदूरी कुलचे। इतने लोग खाते हैं। मेरा भाई अभी अमृतसर से आया है, 4 कुलचे पेल के बैठा हुआ है ये रेड कोट में। और सीरियसली हमारे लोग इतने कुलचे के शौकीन हैं। मैं जब से यहाँ पे स्टेज पे आया हूँ, आई थिंक 10-15 मिनट, तब तक 14 लाख कुलचे कंज्यूम कर चुके होंगे अमृतसर वाले। उनको पता नहीं किस चीज का डर है कि कोई किसी दिन आके सडनली कुलचे ना बंद कर दे रात को 8 बजे आके कि मित्रों आज रात 8 बजे से कुलचे बंद, कल से सब लोग ढोकला खाएंगे।